रात के अंधेरे में एक स्कूल था, बिल्कुल शांत। तब अचानक टिंग टिंग स्कूल की घंटी बजने लगी। अयान, एक छोटा लड़का, घबरा गया क्योंकि स्कूल तो बंद था। अगले दिन जब अयान स्कूल आया, उसे अचानक याद आया कल उसने टीचर से झूठ बोला था। रात को फिर से वही घंटी बजी। इस बार एक हल्की सी आवाज आई, सच बोलना मत भूलना। अयान ने हिम्मत जुटाई और क्लासरूम में सबके सामने सच बोल दिया। उस रात स्कूल की घंटी नहीं बजी, स्कूल फिर से शांत हो गया। तब अयान समझ गया, जब हम सच बोलते हैं तो डर अपने आप चला जाता है।